तीन ऐसे जानवर जिनकी आवाजें जंगल में आपकी जान भी ले सकती है। अगर वीडियो रात में देख रहे हो तो वीडियो को स्किप कर देना। नंबर 3, अगर आप किसी भी जंगल में अकेले या फिर चाहे अपनी पूरी टीम के साथ हो तो भी ये आवाज आपकी जान ले सकती है। दरअसल ये आवाज एक मिस्टीरियस जीव गोटमैन की है, जिसके बारे में कहा जाता है कि इसका आधा शरीर इंसानों का और आधा शरीर बकरी का होता है, जो रात के अंधेरे में घने जंगलों में निकलता है, जिसे कई लोगों ने देखने और रियल में एग्जिस्ट होने का दावा भी किया है। नंबर 2, अगर आप फॉरेस्ट ट्रिप पर गए हो और अचानक से रात में आपकी नींद खुल जाती है और तभी आपको ये आवाज सुनाई देती है। दरअसल ये एक वेयरवुल्फ की आवाज है, जो कुछ ही जगहों पर पाए जाते हैं, जो देखने में और होते भी काफी खतरनाक है। नंबर 1, अगर आप घने जंगल से गुजर रहे हो और आई होप कि आपको ये साउंड सुनाई दे तो डरने की बात नहीं है। ये एक आउल का साउंड था जो रात में अपने शिकार की तलाश में घूम रहा है।